बसमर असल दोस्तों मेरा नाम अदनान खान है आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आज की वीडियो इस्लामाबाद में मवेशी मंडी कहाँ पर लगाई जा रही है उसका रास्ता कहाँ से है कितने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कब से मंडी स्टार्ट हो रही है और मौजूदा सूरत हाल क्या है पिशावर रोड से जब आप मोटर की तरफ जाते हैं तो लेफ़्ट पे आई फोटीन की तरफ़ जाने वाला एक छोटा सा रोड जो कि आई फोटीन और आई फिफ्टीन की तरफ़ जाता है ये रोड आगे भाडा चौक की तरफ़ जाता है तो सबसे पहले आप रास्ता देख लीजिए और उसके बाद आपको मंडी की मौजूदा सूरत हाल बताते हैं और साथ साथ आपको आ, मंडी की डिटेल बताते हैं कितने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो आप इस वीडियो में देखेंगे इस साल मंडी का जो टेंडर हुआ है वो आठ करोड़ पचानवे लाख का हुआ है और इस पे दस परसेंट टैक्स के साथ तकरीबन नौ करोड़ नबे लाख का ये टेंडर जो है वो मोन खान ने जीता है जो कि पिछले साल भी सरपरस्ती कर रहे थे मवेशी मंडी की इस साल भी ये टेंडर मोन खान ने जीता है राइट पे आई फोर्टीन सेक्टर है और ये जो रोड है ये भाटा रोड है यहाँ से थोड़ा सा आगे ये अटक पंप के बिल्कुल सामने बकरा मंडी की बाउंड्री स्टार्ट हो जाती है ये आपको नज़र आ रहा होगा बाउंड्री बना दी गई है और इसकी सफाई का, का काम किया जा रहा है हर हर बार की तरह इस बार भी एग्ज़िट और एंट्री गेट है बाकायदा मैपिंग की जाएगी गाड़ियों के लिए अलग से पार्किंग का इंतजाम किया जा रहा है ये बकरा मंडी के अंदर का एरिया है बकरा मंडी की हदूद में दाखिल हो चुके हैं इंतजामिया की तरफ से 10 जून से बाकायदा मंडी का आगाज किया जाएगा इंतज़ामिया जो दूसरे इलाकों से मवेशी ले आने वाले लोगों को बिजली पानी और टेंट की सहूलत फराहम करेगी ये है जी इस्लामाबाद की बकरा मंडी ये बहुत बड़ी स्पेस है जहाँ पे हर साल तकरीबन हर साल यहाँ पे मवेशी मंडी का इक़ाद किया जाता है और दूर दराज इलाक़ों से ईद कुर्बा के लिए यहाँ पे जानवर लाए जाते हैं इंतजामिया की तरफ से 10 तारीख का ऐलान किया गया है 10 जून से बाकायदा मंडी का आगाज़ होगा इसलिए अभी ये चंद जानवर मंडी में मौजूद हैं मवेशी मंडी के बाकायदा आगाज से इखताम तक आपको मेरे चैनल पे मवेशी मंडी के हवाले से अपडेट मिलेंगी वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे जन्म दीजिए अल्लाह हाफिज़